बहुत सारे लोग डिजीज़ेस के बारे में जानना चाहते हैं कि हम डे टू डे लाइफ में अपनी डिजीज़ से जूझते हैं, अपनी डिजीज़ से सारा दिन दवाइयाँ खाते हैं। वी टेंड टू हैव मोर प्रॉब्लम्स क्योंकि हमें लगता है हम जितने पैसे कमाते हैं 30% ऑफ आवर इनकम गोज़ इनटू पेइंग द मेडिसिन्स। तो बहुत लोग इस चीज़ से परेशान हैं क्योंकि आपको पता होगा कि आपकी बॉडी अगर ये डिजीज़ खुद से क्रिएट कर रही है तो इट कैन हील इट सेल्फ, इट हैज़ अ सेल्फ हीलिंग मैकेनिज्म ऑल्सो। और आज एक इस तरह का प्रश्न है ज्योत्सना चक्रवर्ती जी का कि मैम प्लीज़ कोल्ड एंड कफ पे शी वॉन्ट्स टू हैव द इंफॉर्मेशन। तो आज मैं ये वीडियो जो बना रही हूँ कोल्ड एंड कफ पे बना रही हूँ। सो यू विल गेट अ लॉट ऑफ इन्फॉर्मेशन कि कोल्ड एंड कफ क्यों होता है। और मैंने एक 1 डे वर्कशॉप भी क्रिएट की है वेयर आई विल बी शेयरिंग अ लॉट ऑफ इन्फॉर्मेशन कि बॉडी डिजीजेस क्यों क्रिएट कर लेती है, व्हाट इज़ द रूट कॉज, क्या रीजंस रहते हैं बॉडी में डिजीजेस क्रिएट करने के, क्या इम्प्रिंट्स हो जाते हैं हमारे इमोशनल स्टेट्स के हमारे डीएनए पे जिसकी वजह से बॉडी के अंदर वो केमिकल रिएक्शंस होते हैं जो डीएनए पे इम्प्रिंट होते हैं और बार बार वो साइक्लिक चीज़ें आपकी लाइफ में अकर होती रहती हैं। हाय, माय नेम इज़ रिचा एंड आई एम एन एनर्जी अल्केमिस्ट एंड अ पास्ट लाइफ रिग्रेशनिस्ट हु हेल्प्स यू अंडरस्टैंड एंड टेक द मैसेजेस ऑफ योर सोल। कोल्ड एंड कफ एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम है और जैसे ही सीजन चेंज होता है, इक्विनॉक्स में शिफ्ट आता है, बहुत लोगों के साथ ये प्रॉब्लम, ये चैलेंज ये फेस करते हैं। लेकिन क्या आप ये बात जानते हैं कि इक्विनॉक्स में जब शिफ्ट आता है तो वेदर में चेंज के साथ साथ देयर इज़ अ चेंज इन द एनवायरमेंटल एनर्जी ऑफ द अर्थ चेंजेस। मतलब अर्थ की जब वाइब्रेशन और फ्रीक्वेंसी चेंज होती है तो हमारी बॉडी उस चीज़ के साथ एट्यून नहीं होती, मतलब उसके साथ उसकी कंपैटिबिलिटी नहीं हो रही होती, इसलिए हमारी बॉडी में वो डिस्टर्बेंस आती है इन द फॉर्म ऑफ कोल्ड एंड कफ। अब आप सोचेंगे कि कोल्ड एंड कफ तो सीजनल चेंज के साथ बहुत लोगों को आता है, पर बहुत लोगों को आता है, सबको क्यों नहीं आता? क्योंकि वेदर चेंज है तो हर एक को वो डिजीज़ यानी कोल्ड एंड कफ या कोई भी प्रॉब्लम हो जानी चाहिए। लेकिन जो लोग अपने इमोशनल स्टेट्स में कोल्ड एंड कफ इज़ अ कंजेशन इन द चेस्ट, मतलब आपको ऐसा लगता है लाइफ में जब कोल्ड एंड कफ होता है कि मैं कंजेस्टेड फील कर रहा हूँ अपने एनवायरनमेंट में फॉर माय सर्वाइवल। मैं जितने भी वीडियोस में डिजीज़ेस के बारे में शेयर करती हूँ आई टॉक अबाउट द कॉमन सिम्टम्स, लेकिन हर ह्यूमन के लिए वो कॉमन सिम्टम डिफरेंट वे में रिएक्ट करेगा क्योंकि उसकी लाइफ की सिचुएशन, उसकी लाइफ की परिस्थितियाँ, उसके आसपास के लोग बिल्कुल अलग हैं। उनकी इमोशनल स्टेट्स उनके खुद के लिए किस तरह से वो डिजीज़ क्रिएट करती है, उसका सीड कॉज क्या है, वो हर ह्यूमन के लिए वेरी करेगा। हर ह्यूमन के इमोशनल स्टेट्स डिफरेंट होते हैं, मतलब उसका रिएक्शन इन दैट ह्यूमन स्टेट, इन दैट इमोशनल स्टेट विल बी डिफरेंट। तो उसकी बॉडी अपने केमिकल कॉम्बिनेशन ऑफ रिएक्शंस अलग तरीके से क्रिएट करेगी डिपेंडिंग ऑन द पीपल अराउंड हिम, ऑन द सराउंडिंग्स अराउंड हिम, क्योंकि उसका माइंड उस सिचुएशन को कैसे लेगा वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है। जो मैं आपसे शेयर करती हूँ वो ऑन अ कॉमन लेवल कि ये एक ग्राउंड लेवल है कि ये प्रॉब्लम, चाहे वो कैंसर हो, चाहे वो किडनी की प्रॉब्लम हो, चाहे वो माइग्रेन हो, हर एक प्रॉब्लम का एक कॉमन ग्राउंड है। लेकिन इन डेप्थ की जब हम बात करते हैं, हर ह्यूमन अलग अलग तरीके से वो बॉडी में अपने डिजीज़ क्रिएट करता है। इसीलिए आप देखेंगे कि आप एक कॉमन दवाई भी जब खाते हैं तो वो कुछ टाइम आपको असर करती है, उसके बाद असर करना बंद कर देती है क्योंकि सिचुएशंस हमारी लाइफ में जैसे जैसे चेंज होती हैं, मतलब परिस्थितियाँ बदलती हैं, तो हमारे इमोशनल स्टेट्स मतलब स्ट्रेस का लेवल, एंग्जाइटी का लेवल, हर एक लेवल भी डिफरेंट वे में रिएक्ट करता है। तो हर ह्यूमन की रिएक्शन, केमिकल रिएक्शन वेरी करने लग जाता है और वो दवाई असर करना बंद कर देती है। जैसे आप देखेंगे अगर आप डॉक्टर के पास कोल्ड एंड कफ की ही दवाई लेने गए और वो दवाई आपने सोचा मैं नेक्स्ट टाइम भी वही रिपीट कर लूँ, मुझे डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत ना पड़े, आप देखेंगे कि आपके ऊपर उस दवाई का असर नहीं करता और आप हंसते हैं कि डॉक्टर को पैसे देने ज़रूरी है इसलिए मुझे दोबारा डॉक्टर के पास जाना
पड़ा? नहीं, आपको डॉक्टर के पास इसलिए नहीं जाना पड़ा क्योंकि आपकी लाइफ की परिस्थितियां बदली, क्योंकि लाइफ में रोज़ चैलेंजेस आते हैं, लाइफ में रोज़ सिचुएशंस बदलती हैं और हमारा रिएक्शन और रिसेप्शन ऑफ दैट प्रॉब्लम ऑल्सो वेरीज। तो जैसे जैसे वो वेरिएशन आता है हमें उन चीज़ों का इफेक्ट भी होना बंद हो जाता है और वो लेवल ऑफ इंटेंसिटी ऑफ दैट पर्टिकुलर डिजीज ऑल्सो इंक्रीजेज इन अवर लाइफ। अगर आपका इस वीडियो से रिलेटेड कोई प्रश्न है सो डू पोस्ट योर कॉमेंट इन द कॉमेंट सेक्शन बॉक्स, आई वुड लव टू आंसर इट। टिल देन टेक वेरी गुड केयर ऑफ योर इमोशंस, keep creating healthy karmas, and I'll see you in the next one.